द सनाइस का दूसरा वीडियो। ठीक है, ये नाना ये उसका गधा है। चलते हैं वीडियो को, चलते हैं इसका दूसरा पार्ट स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी का। तो आई सी दैट यू कैन रीड द फ्यूचर्स। आई सी दैट यू कैन रीड द फ्यूचर्स। आई सी मैं देख सकता हूँ कि आप फ्यूचर देख सकते हैं। सो आई वेंट टू आस्क यू ए थिंग और टू। वेंट टू आस्क यू ए थिंग और टू। सो मतलब तो, आई वेंट मैं, आस्क मतलब मैं आपसे कुछ बातें पूछना चाहता हूँ। एंसर्ड नाना, नाना जवाब दिया, नाना ने जवाब दिया। वट मेक्स यू थिंक आई कैन रीड द फ्यूचर्स। वट मेक यू थिंक आई कैन रीड द फ्यूचर्स। वट मेक मतलब बनाना, यू थिंक तुम्हें क्या लगता है कि मैं भविष्य देख सकता हूँ। आस्क्ड दी स्ट्रेंजर्स, अजनबी ने पूछा। यू सेड दैट वॉन आई सोड थॉट दिस ब्रांच। यू सेड दैट वॉन आई सॉट थ्रू दिस ब्रांच। तुमने कहा था जब मैं शाखा को काट रहा था। बोथ ऑफ अस वुड फॉल टू दिस ग्राउंड। बोथ ऑफ अस फॉल टू दिस ग्राउंड। और हम दोनों ज़मीन पर गिर गए। एंड सो वी डिड, एंसर्ड नाना। और हम उसी तरह गिरे। हाँ, जवाब दिया, नाना ने जवाब दिया। ओ सेड दी स्ट्रेंजर्स सैमिलिंग। सेड दी स्ट्रेंजर सैमिलिंग। तो सेड दी स्ट्रेंजर सैमिलिंग, अजनबी ने कहा। आई सी, ऐसा बात है। विल आस्क मी योर क्वेश्चन। विल आस्क मी योर क्वेश्चन। विल आस्क मी योर क्वेश्चन, तुम मुझसे सवाल पूछोगे। वट आई वॉन्ट यू आई कैन आंसर ओनली वन ऑफ देम। वट आई वॉन्ट यू, मैं तुम्हें बता देता हूँ। आई कैन आंसर ओनली वन ऑफ देम, और मैं एक का ही जवाब दे सकता हूँ। वेरी विल, ठीक है, बहुत सही कहा। सेड नाना, नाना ने बहुत सही कहा, नाना ने कहा बहुत सही। जस्ट आंसर मी दिस, मेरे को अभी आंसर बताइए, ये जवाब बताइए। व्हेन एम आई गोइंग टू डाई। व्हेन एम आई गोइंग टू डाई। व्हेन एम आई गोइंग टू डाई। मैं, व्हेन मतलब कब, डाई मतलब कब मरूंगा। दैट्स इजी, यह आसान है। सेड दी स्ट्रेंजर, अजनबी ने कहा। यू विल डाई व्हेन योर डोंकी हैज़ स्नाइज्ड 3 टाइम। तो अजनबी ने कहा, जब तुम्हारा गधा 3 बार चीखेगा तो तुम मर जाओगे। तो एंड वट दैट ही रोड अवे, एंड विथ दैट ही रोड अवे, और ऐसा कहकर वो चला गया। माई डोंकी नेवर स्नाइज्ड। माई डोंकी नेवर स्नाइज्ड, मेरा गधा कभी नहीं चीखता। थॉट नाना, नाना ने सोचा। सो आई शेल लीव ए लॉन्ग टाइम। सो आई शेल लीव ए लॉन्ग टाइम। सो आई लिव ए लॉन्ग टाइम, तो मैं लंबे समय तक जीवित रहूँगा। एंड ही स्टार्टेड फॉर होम फीलिंग वेरी हैप्पी। सो आई शेल लिव ए लॉन्ग टाइम, तो मैं लंबे समय तक जीवित रहूँगा। एंड ही स्टार्टेड फॉर होम फीलिंग वेरी हैप्पी। होम फीलिंग एंड ही स्टार्टेड फॉर होम फीलिंग वेरी हैप्पी, और वह खुश होकर घर की ओर चल पड़ा। नो डोंकी और वेरी स्टोवन एंड दे ऑलवेज डू जस्ट दी वेरी थिंग दे स्टूड नोट। नो डोंकी आर वेरी स्टोम्ड एंड दे ऑलवेज डू जस्ट दी वेरी थिंग दे स्टूड नोट। गधे नो और वेरी, डोंकी और वेरी, स्टोम
स्टॉम्ड, स्टॉम्ड। गधे वही काम करते हैं जो काम उसे नहीं करना चाहिए। गधे बहुत ज़िद्दी होते हैं। when they should walk, when they should walk they do not wattage, when they should walk they walk, do not wattage। when they stood, जब उन्हें चलना चाहिए तो वह हिलते नहीं। and when they should keep still, when they should keep, जब उन्हें शांत रहना चाहिए तो they are always walking away, walking मतलब जब उन्हें शांत रहना चाहिए तो वह शांत नहीं रहते। सो इट वॉज नॉट वेरी लॉन्ग बिफोर द डोंकी अपॉन हिज मदर्स, दे आर वॉकिंग अवे, दे आर ऑलवेज वॉकिंग अवे, वे दूर चले जाते हैं। सो इट वॉज नॉट, वे दूर चले जाते हैं। सो इट वॉज नॉट वेरी लॉन्ग बिफोर दिस डोंकी ओपन हिज माउथ एंड सू ना। सो इट वॉज नॉट वेरी लॉन्ग बिफोर, तो ये बहुत समय पहले की बात नहीं थी जो गधे ने अपना मुंह खोला और एट सू ना सू। ही सनाइश लॉर्ड एंड लॉन्ग, वह चीका बहुत जोर और बहुत लंबा। नाना वाज एंगेज्ड, नाना हैरान था। ऑल हिज नाना वाज एंगेज्ड, नाना हैरान था। ऑल हिज हैपेंस वाज चेंज्ड टू टेरर, वह उसकी सारी खुशियाँ भय में बदल गई। ही जम्प्ड डाउन एंड passed both hands against this donkey noise to stop this next night। He jumped down and, वह नीचे कूद गया और pressed both hands against the donkey, वह अपने हाथों से गधे की नाक को दबा दी। donkey noise stop this next night, और उसकी दूसरी चीख को रोकने के लिए, मतलब दोनों हाथ से वो उसकी नाक को दबा दिया उसकी अगली चीख को रोकने के लिए। For everybody know that a person always sneezes more that noise। तो for everybody know that a person always sneezes more that once। हर कोई जानता है कि एक व्यक्ति हमेशा एक से अधिक बार छींकता है। when the danger for another sneeze seemed past, he resumed his trip। when he danger of another sneeze seemed past, he resumed his trip। when the dangers of another sneeze seemed past, जब एक और चीख का खतरा टल गया तो ही resumed his trip, तो फिर से उसने अपनी यात्रा शुरू की। but now he did not dare to ride, but now he did not dare to drive, लेकिन वह सवारी करने का हिम्मत नहीं कर पा रहा था। instead he walked beside the donkey so as to prevent any more sneeze। instead he walked beside this donkey so as to prevent any more sneeze। instead he walked beside this donkey, इसके बजाय वह गधे के बगल में चलता रहा। so as to prevent as any more sneeze, ताकि और कोई चीख ना कर सके।